Assalamu alaikum. Welcome back to another unboxing episode. सो बार ये जो प्रोडक्ट है मेरे सामने आ चुकी है, अब इसको अनबॉक्स करते हैं। तो ये भी ईयरबड्स एक यू ग्रीन के नया जो है वो एयरपॉड्स आए थे, तो मैंने सोचा इन ईयरबड्स एयरपॉड्स को अनबॉक्स किया जाए और इसका जो टेस्टिंग रिजल्ट है वो मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करूंगा। पहली दफा यू ग्रीन का जो है ना वो यू ग्रीन में नहीं आया। आमतौर पर यू ग्रीन में बेचता है अपनी ब्रांडिंग के साथ, लेकिन इस दफा उन्होंने मुझे लगता है कंजूसी करना शुरू कर दी है। जी हाँ, तो इस एयरपोर्ट्स की खासी बुरी हालत है ऊपर से पैकेजिंग की, बट क्या किया जा सकता है, अंदर से प्रोडक्ट अच्छी होना चाहिए। ओके, सो ये है जी एयरपोर्ट्स। इनको मजीद अनरैप करते हैं, बट बिफोर आई डू मुझे लगता है कि इसको ऐसे निकालना पड़ेगा। यार मुझे लग रहा है ये यूज्ड है, जिस तरह की कंडीशन आई हुई है ना। ओके ब्रदर, तो ये जो शेप है वो कुछ इस तरह की है और ये कुछ इस तरह की है और ये बाकी सेम ही है, बाकी नो डिफरेंस। ये मेरे ख्याल से इसकी बाकी की चीजें होंगी। क्वालिटी थोड़ी सी गिराई है इन्होंने, चाहे वो अनबॉक्सिंग की बात करें, लेकिन क्वालिटी से फर्क नहीं पड़ता है एज लॉन्ग एज बड्स अच्छे होने चाहिए। ये इसकी केबल भी है और ये डॉक्यूमेंटेशन है। आई डोंट नीड डॉक्यूमेंटेशन। अच्छा, तो ये कुछ टोटल ये पैकेज है। केबल को भी एक दफा खोल लेते हैं। टाइप सी टू टाइप ए। हाँ जी, कैसी लगी अनबॉक्सिंग? रमजान मुबारक एंड अल्लाह हाफिज।